बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज यू जिले में वर्षा संभावना झड़ वर्षा नहीं 9 जिला को हाई अलर्ट राज्य में सक्रिय रही घूर्णिबलय यू जिले में भयंकर कालबैशाखी संभावना जाना पाणीपाग को नहीं डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज बर्तमान राज्य में खरा गरम गुड़गुड़ी अनुभूत सहित काँ भाँ कोहलिया पाग रही राज्य में घूर्णिबलय सक्रिय थी आहरी 5 दिन झड़ वर्षार संभावना था भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग आसंता 24 घंटा मध्य मयूरभंज केन्दुझर कोरापुट मालकानगिरी आदि जिलार किछि अंचल में भयंकर कालबैशाखी प्रभाव में बिजुली घड़घड़ी सहित झटका पवन और झड़ वर्षार संभावना रही केतेक अंचल में घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहीपे एसहित बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर मयूरभंज गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिलार किछि अंचल में भयंकर कालबैशाखी संभावना रही राज्यर 3 सहर में 39 डिग्री तापमात्रा सहित टिटलागढ़ में तापमात्रा 40 डिग्री टपी बेले तातीर ताऊरे सिजुछि पश्चिम ओडिशा वर्धित तापमात्रा को नहीं 2 दिन मध्य तापमात्रा 42 डिग्री छुईपार बोली आकलन करिछि पाणीपाग विभाग आज भुवनेश्वर कटक केन्द्रापड़ा बालेश्वर भद्रक परी उपकूल सहर में तापमात्रा 38 ରୁ 39 डिग्री भितर रहिबो सेहीपरि नवरंगपुर भवानीपाटना टिटलागढ़ नुआपड़ा बलांगीर सोनपुर बरगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा अनुगुल सुंदरगढ़ राउरकेला परी सहर सर्वोच्च तापमात्रा 40 डिग्री ऊपर रहिबो बोली भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि एबडे 3 घंटा भुवनेश्वर को येलो वार्निंग राज्य में जारी रही भयंकर कालबैशाखी आगामी 3 घंटा भुवनेश्वर को येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग कालबैशाखी आगामी 3 घंटा मध्य वर्षा पवन संभावना रही पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार हालका मध्यम धरण वर्षा सहित वज्रपात हो पारे 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही हठात पाणीपाग परिवर्तन होगारू लोक सतर्क रहा परामर्श दी जाइए विशेषकर वज्रपात समय सुरक्षित स्थान रहा सहित सतर्कता अवलंबन करने को पाणीपाग विभाग कही कालबैशाखी आगामी 3 घंटा मध्य वर्षा पवन संभावना रही पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार हालका मध्यम धरण वर्षा सहित कुआपथर वर्षा वज्रपात हो पारे 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही तेज आहरी 5 दिन जाए कालबैशाखी लगी रहिबो 9 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग 9 जिला को येलो वार्निंग जारी करथिबा बेले सेही सब जिला गुड़िक होछि मयूरभंज केन्दुझर कोरापुट मालकानगिरी बालेश्वर रायगड़ा गजपति भद्रक नवरंगपुर आदि जिला को येलो वार्निंग दी जाइछि आसंता 2 दिन पर राज्य में दिन तापमात्रा बढ़िबो प्राय 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा बढ़िपारे एमिति पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग सेबडे पश्चिम ओडिशा तातीर ताऊ देखा मिली विशेषकर टिटलागढ़ में 40 डिग्री छुईलाणी ताती गतकाली राज्यर 23 स्थान में तापमात्रा 36 डिग्री सेल्सियस उपर होता एमध्य टिटलागढ़ में सर्वोच्च तापमात्रा 40.8 डिग्री छुईला भवानीपाटना में 39.8 डिग्री झारसुगुड़ा और सोनपुर तापमात्रा 39.4 डिग्री होता बेले बलांगीर में 38.8 संबलपुर में 38.7 हीराकुद और तालचेर में 38.6 और राउरकेला दिन तापमात्रा 38.2 डिग्री रही देखा मिली।